ने जमकर कहर बरपाया है। गंगा से आई बाढ़ से सरकार को भी मोटा नुकसान पहुंचा है, क्योंकि गंगा नदी पर करीब 13 करोड़ की लागत से बनाया गया तटबंध आई बाढ़ से ताश के पत्तों की तरह बिखर सा गया। गंगा तटबंध के आसपास स्थित ग्रामीणों की करीब 1400 बीघा फसल भी बर्बाद हो गई। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का लगातार दौरा कर रहे एसडीएम लक्सर कौस्तुभ मिश्रा का भी कहना है कि तटबंध टूटने से ग्रामीणों को भारी नुकसान पहुंचा है। इसके अलावा 3 बार तटबंध का निरीक्षण कर चुके विधायक कुंवर प्रणव चैंपियन का भी कुछ ऐसा ही कहना है। चैंपियन कहते हैं कि बाढ़ ने ग्रामीणों को बर्बाद सा कर दिया है। देहरादून